भाई ये लोग ने तो मना कर दिया। पंचर तो ठीक कर रहे हैं और कह रहे हैं कि भाई नहीं होगा। इंडिकेटर जला रखी है पापा के परी ने। देखो क्या पता सीधे जाते हैं या मुड़ते हैं, क्योंकि जिस साइड उन्होंने जला रखा है उसी साइड मैंने भी जला रखा है शायद। हाँ हाँ दिमाग तो है। चलो चलो चलो। चलो भाई चलते हैं अपनी चाची को लेने, यानी इनकी अम्मा को, मतलब माँ जी को। तो मेरे पीछे बैठा है ये भाई। बता देना इस साइड किस साइड? किस साइड? सीधा चला, तुम तो आगे वाले हैं, वहीं से जहाँ कटा है। तो पहले बताता फिर। मतलब वो तो हवा के लिए है ना, पर यहाँ से बता ना। ठीक है इंडिकेटर सही है। मतलब मैं भी पापा के परी बन के आ गया। जब से जला इंडिकेटर जब से बंद ही नहीं किया मैंने। चलो जल गया। इसी में? हाँ। पीछे कोई गाड़ी तो नहीं आ रही? नहीं इसी शायद। चलो लास्ट में कहाँ? कौन सा लास्ट पे? और चलो चलो। और कहाँ? ये वाले घर से आई हम। इसी घर से? चलो फिर।